क्या हुआ तुम दोनों को भाई? बोल नहीं रहा सुबह से तुम लोग। कोई नहीं। एलेक्स तू नीचे क्यों जा रहा है भाई? ऊपर ही रहना। एलेक्सा ले, खा ले एलेक्सा खा ले। अरे डर मत, एलेक्सा कुछ नहीं है, खाने की चीज़ है, खा ले यार एलेक्सा खा ले। खा रही तो खा ले, नहीं खाना तो जा। सही में चलेगी एलेक्सा तू तो। चलो कोई नहीं, एलेक्स खा लेगा। एलेक्स आ जा। वो एलेक्स एलेक्स। एलेक्स ने खा लिया, अच्छा बच्चा है। लास्ट वाली खा लिया एलेक्स।